छोटा गांव में एक बूढ़ा आदमी रहता था। उसके घर के सामने एक मुर्गा था। हर दिन सुबह वो बांग देता और बूढ़े आदमी को उठाता था। एक दिन बूढ़े आदमी को गुस्सा आया। ये मुर्गा रोज मेरी नींद खराब करता है। उसने उसे मारने की कोशिश की। उसी पल बूढ़ा आदमी फिसलकर गिर जाता है। मुर्गा जोर से बांग देता है। आवाज सुनकर गांव वाले दौड़ कर आते हैं और बूढ़े आदमी को बचाते हैं। बूढ़े आदमी की आंखों में आंसू थे। तुम्हारी आवाज मेरी दुश्मन नहीं, मेरी रक्षक थी, उसने कहा। उस दिन से वो मुर्गा बूढ़े आदमी के घर का भगवान बन गया। Peace be with you.